नमस्कार दोस्तों, पूजा केम्पुटर में आपका स्वागत है आज के टॉपिक में हम आपको बताएंगे Nune A and Cubase में Auto Tune को कैसे इंस्टाल करते हैं Auto Tune कैसे हम इंस्टाल करते हैं Cubase and Nune A में कभी कभी ऐसा भी होता है दोस्तों को हम उसको install कर देते हैं वहाँ पे set कर देते हैं फिर फिर वह क्यूबेस निउन्डो में हमारा auto tune सो नहीं करता है दिखता नहीं आता नहीं है तो उसको कैसे हम rectify करेंगे कैसे इसका solution करते हैं इसके बारे में आपको step by step बताएंगे कि क ऐसे उसको so करते हैं क्यूबेस निउन्डो में auto tune को चलिए देखते हैं दोस्तों देखिए हमारा auto tune 5 यहाँ पे है पड़ा हुआ है देखो auto tune, evo, auto tune, vst, revo, stylex remix यह सब हमारे पास पड़ा हुआ है हम auto tune को so करना चाहते हैं डालना चाहते हैं क्यूबेस निउन्डो में simply इसको copy कर लेंगे दोस्तों auto tune, vst को a dll file है दोस्तों इसको run नहीं कर सकते हैं यहाँ पे हम इसको copy कर लेंगे कोपी करने के बाद आपको क्या करना है देखिए आपको बताते हैं step by step simply my computer खोल लेना है my computer खोलने के बाद आपको local disk c में जाना है c drive में जाना है वहाँ पे आपको देखिए program files जहाँ पे आपका qbs निउन्डो इस्टॉल है वहाँ पे आपको जाना है प्रोग्राम files में जाएंगे उसके बाद देखिए जो हमारा qbs निउन्डो इस्टॉल होता है उसका आइकन होता है अस्टेन बर्ग अस्टेन बर्ग देखिए यहाँ आ गया अस्टेन बर्ग को open करेंगे उसके बाद देखिए यह हमारा है qbs 5 qs 5 को open करेंगे उसके बाद qs 5 को open करने के बाद आपको जाना है vst plugins में देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं भी एस्टी प्लग इंग इसको open करना है एक नया फोल्डर बनाना है जैसे हम डाल देते हैं भी क्या था आउटो टून था ना आउटो इसका एक फोल्डर हमने बना लिया आउटो टिउन, आउटो टिउन के नाम पे वो folder बना लिया, देखें, यहां पे आगे आउटो टिउन, उपर, इसे में simply इसको open करके, right click करके paste कर देना है दोसतों, देखें यह paste हो गिया, DLL5 आप्टोटून VST DLL इसको सिंपली बंद कर देना है रिफिरेश कर लेना है और देखिए इसके बाद हम ओपेन करेंगे QBase 5 को देखिए QBase 5 ओपेन हो रहा है देखिए दोस्तों यहाँ पे आ गिया यहाँ पे एक Audio Track ले लेते हैं Mono ले लेते हैं OK करते हैं इसको बड़ा कर लेते हैं उसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए Auto Tune आ गिया ना देखिए Auto Tune VST देख रहे हैं दोस्तों यहाँ गिया देखिए पहले वाला जो हमारा है Auto Tune देखिए यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आगी Auto Tune तो इस तरह से आप Auto Tune को इसमें सोक करना Cubase and Nude में आप डाल सकते हो अगर इसके बावदू डालने के बावजूद भी अगर नहीं आए तो आपको डिवाइस में जाना है डिवाइस मेनू में जाने के बाद देखिए हैं पे Plug In Information बटन पे क्लिक करना है उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे Update बटन पे क्लिक कर देना है अपडेट बटन पे क्लिक कर दिजेगा यह अपडेट होके आपको वो सो कर देगा ठीक है दोस्तों तो इस तरह से आप QS Nudeo में VST आउटो ट्यून को सो कर सकते हैं इस्टॉल कर सकते हैं कोई प्रोब्लम नहीं होगा दोस्तों तो आज के वीडियो में इतना ही वीडियो क कैसा लगा दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो लाइस सब्सक्राइब कीजिए इतना तो बनता है तो मिलते हैं नेक्स टोपी के साथ दोस्तों तब तक के लिए बाय दोस्तों